फिर आ गया हकीम मोहम्मद अली हुसैन खान आप लोग को एक जटिल और कठिन बीमारी का दवाई जानकारी देने के लिए। ये बीमारी का नाम है श्वास कष्ट। ये श्वास लेने से खूब कष्ट होता है, उसका साथ खांसी भी जोरदार है। जरूर मेरा ये दवाई बता रहा है, कीजिएगा, इंशाअल्लाह आपका श्वास कष्ट एवं एक खांसी चला जाएगा, आप हुशार आएगा नहीं। अदरक का रस आपका आधा कप, चाय कप का आधा कप होना चाहिए। उसका साथ पीपुल, जे पीपुल मिर्ची जैसा होता है, पीपुल आयुर्वेदिक दुकान में जाके बोलिएगा, दुकानदार जरूर देगा। पीपुल ले लीजिएगा 5 दाना, जैसे ऐसे लंबा लंबा होता है मिर्चिया जैसा, वो 5 ले लीजिएगा फल, अच्छा से उसका साथ पीसिएगा। पीस के वही अदरक का रस पीस के पाउडर बना के अदरक का रस में मिला के थोड़ा हल्का गरम कर लीजिएगा। गरम करके खाइएगा, पी लीजिएगा, तुरंत आपका श्वास कष्ट खांसी तुरंत बंद हो जाएगा। ये गारंटी है, ये हमारा आजमाने वाला दवा है। 18 साल से हम आपका ये हकीमी कर रहा है, हमारे पास हज़ारों आदमी आता है, सबको हम इलाज करता है। खा के तो देखिए, जरूर सुस्त हो जाइएगा वो बीमारी से, इंशाअल्लाह गारंटी है। श्वास कष्ट खांसी एक साथ तुरंत भगाएगा। पीपुल अदरक का जूस रस खाइएगा जरूर। 1 महीना कर लिया तो जिंदगी भर के लिए आपका ये बीमारी चला जाएगा और आप हो जाएगा नहीं। ये गारंटी है, ये मेरा आजमाने वाला दवा है। खाइए, शांति से रहिए, सुस्त रहिए। आप लोग को दुआ करते हैं, अल्लाह आप लोग को शांति दे, बीमारी से दूर रखे। फिर मिलेंगे अगला वीडियो के साथ, नया दवाई का साथ, बीमारी का जानकारी देने के लिए जरूर मिलेंगे। खुदा हाफिज।